और हर काम में एक्सपर्ट है एकदम। आप लोगों का कभी भी कोई दरकार होगा तो इनके पास ही आइए। अरे थैंक यू मैडम। बट मेरा दूसरा नहीं, Hyundai, ऐसा आदमी मिलना मुश्किल है ना जिसका इतना एक्सपीरियंस है। अरे ये थैंक तो यू थैंक बोलना यू ही थैंक चाहिए। यू। मैंने दूसरे Hyundai में विजिट किया, उनका कुछ अलग सा नजरिया था और वो इतना खर्चा लंबा दे दिया। मैं तो सोचा गाड़ी बेच देना पड़ेगा, अब इतना वो नहीं है क्योंकि सेकंड हैंड गाड़ी लेके वो फिर इतना खर्चा। फिर भैया के पास आके इतना स्ट्रेस रिलीफ कर दिया, मतलब पूछो ही मत, इतना मतलब कॉस्ट इफेक्टिव वो बना दिया। बस थैंक यू सर कि आप लोगों ने हमको इतना मतलब हम तो बस कोशिश करते हैं कि कस्टमर को अगर जितना प्रॉब्लम है ना उतना में ही हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे। तो दोस्तों ये एक एलेंट्रा पुराना मॉडल है और इसमें एक्चुअली जो प्रॉब्लम है कस्टमर, पहले तो देखिए ये मेरा जो लास्ट एक वीडियो आया था रिडक्शन गियर से रिलेटेड, वो वीडियो देखने के बाद उनको लगा है कि शायद अभिजीत के पास जाने से कुछ हो सकता है मसला, और कस्टमर लेके आया है। अब इसमें जो नॉइज़ है ये पहले देखिए, सेम रिडक्शन वाला ही नॉइज़ है। आई होप कि आपको जो नॉइज़ है ये एटलीस्ट क्लियर हो गया होगा। अब एक बम्पर हम क्रॉस कर रहे हैं, अभी ये जो नॉइज़ है मेरा गाड़ी स्टार्ट है। स्टीयरिंग को ऐसे हिलाने से ही आ रहा है। तो अभी हम ये जो सारा कवर ववर है सारा सब कुछ खोलेंगे और ये खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी फाइनली हमने जो कॉलम था इसको निकाल लिया, मतलब गाड़ी के अंदर ही है बट इसको पोजीशन से बाहर निकाल लिया। और ये जो मोटर आपको दिख रहा है, इस मोटर के अंदर एक डंपर किट लगा हुआ रहता है। ये मोटर जो है इसके अभी इसमें नहीं है बट इसकी जो पोजीशन में फिटिंग है, इस पोजीशन में एक डंपर किट, ये जो रबर टाइप का दिख रहा है, एक किट लगा हुआ रहता है। और इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि ये प्रॉब्लम कस्टमर ने पहले कोई भी पार्ट दिखाया था और ये जो किट आपको दिख रहा है इसको कटिंग करके एक्चुअली इस पोजीशन में लगाया हुआ है, बट ये ओरिजिनल किट नहीं है। इसको अच्छा से मतलब रिपेयर करने की कोशिश, ये किट देके इसको रिपेयर करने की कोशिश किया गया है। अब मैं आपको इसका जो पोजीशन में ओरिजिनल किट जो लगता है वो कैसा है वो एक बार आपको अगर जब दिखाएंगे तो आपको एटलीस्ट समझ में आएगा कि ओरिजिनल पार्ट्स और ये जो मतलब जो बंदा मेहनत किया उसका मेहनत तो बहुत बढ़िया है। वैसे ये 87 रुपीज़ का ओरिजिनल किट आपको हुंडई में मिलेगा जो कि बहुत ही सस्ता है और ये देखने में लगभग सेम ही डिज़ाइन का है, बट मैं इसको बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ तो आपको दोनों पार्ट्स में फ़र्क क्या है नज़र में आएगा। ये देखिए मेरे ये ओरिजिनल किट है और ये किट लगाने के बाद आपको तो ज़रूर दिखाएंगे, बट ये देखिए जो दोनों किट था लगभग इसकी जो कटिंग वगैरह है ये लगभग सेम है, बट एक ओरिजिनल और एक रिपेयर करने में थोड़ा सा अंतर हो ही जाता है। तो जो बंदा काम किया एटलीस्ट काम तो बहुत बढ़िया किया और बाहर में भी बहुत अच्छे से डायग्नोसिस होता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम ही लोग काम करते हैं। बट इसके जो थिकनेस है ये थिकनेस में थोड़ा बहुत 19 या 20 हो जाता है, अब तभी जाके ये इस तरह से नॉइज़ होता है। तो ये जो किट है इसको हम इसके अंदर अभी सिंपली इसको बैठा देना है और इसको इसके अंदर बैठाने के बाद अच्छा से पोजीशन करने अच्छा और एक चीज़ जो भी सारा डस्ट पार्टिकल इसके अंदर है इसको एक बार अच्छे से कपड़ा से क्लीन कर देना भी चाहिए, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत कुछ रह जाता है तो नया जो किट है वो भी ख़राब होने की बहुत जल्दी चांसेस है, या फिर ये मतलब क्लीन बस हमको करना है। जब भी ये किट विट लगेगा तो इसकी जो पोजीशन है इसको अच्छे से हमको क्लीन कर देना है, नहीं तो आगे जाके एक प्रॉब्लम की जगह दूसरा कोई भी कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैंने इसको कपड़ा से बस अच्छे से एटलीस्ट कुछ डस्ट ना रहे क्लीन किया और ये जो किट है अभी इस पोजीशन में बस ऐसे हमको फिटिंग कर देना है। ओके, अब ये जो मोटर है इसके अंदर में ग्रूव है तो ये फिटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल है, बट मैं एक बार ट्राई करता हूँ कि एक हाथ से हो जाए, क्योंकि कैमरामैन रहने से तो मैं दिखा पाता, अभी कैमरामैन भी नहीं है मेरा एक हाथ में और ये सच बोले तो इसको फिटिंग करना भी काफ़ी मुश्किल ही होता है।
तो मैं एक काम करता हूँ, इसको एक बार कंप्लीट करने के बाद आपको दिखाता हूँ कैसे मतलब ये फिटिंग हो जाता है। अभी मोटर को हमने उसकी अपनी पोजीशन में फिटिंग कर दिया, और फिटिंग करने के बाद ये जो 3 एलन की बोल्ट लगा हुआ रहता है, ये सारा बोल्ट को हमें अच्छे से बस कस देना है। और इसके बाद जो कॉलम हमने पूरा कंप्लीट इसको बाहर निकाला, मतलब नीचे उतारा, इसको फिर अपनी पोजीशन में फिटिंग कर देते, और उसके बाद जो नॉइज़ है उसको चेक करके आपको दिखाते हैं। दोस्तों अभी गाड़ी को मैंने ऑलरेडी जो कवर खोला था ये नहीं लगाया, बट ऑलमोस्ट स्टीयरिंग कॉलम को मैंने लगा दिया और गाड़ी को स्टार्ट करने लायक कर दिया। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको और कहना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए 2 बोल्ट रहता है यूनिवर्सल जॉइंट का। ये एक जो बोल्ट आपको दिख रहा है, इसको ज़रूर काम करते वक्त टाइट करना है, और ठीक वैसा ही इसके ऊपर भी एक बोल्ट रहता है। ये बोल्ट को, ये दोनों बोल्ट को आपको प्रॉपरली अच्छे से एक बार टाइट कर देना है, नहीं तो यहाँ से इसको ढीला रहने से भी नॉइज होने की चांसेस होता है। अब काम कंप्लीट होने के बाद मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। पहले जो नॉइज हो रहा था, पहले तो स्टीयरिंग ऐसे मतलब करने से ही बहुत ज़्यादा ढक ढक कर रहा था। अब वो नॉइज़ नहीं है, हालांकि मैं फिर एक बार रोड टेस्ट करके कंफर्म करूंगा, बट अभी भी एक छोटा सा नॉइज़ आ रहा है। आप अगर अच्छे से ध्यान से देखेंगे, एक गट कर रहा है। तो इसके लिए मेरे को जो लग रहा है, इसकी जो स्टीयरिंग बॉक्स है, ये बॉक्स में प्ले होने का चांसेस है। अब इसको मैं एक रैंप में उठा के इसको कंफर्म कर दूंगा, और बाकी ये जो कवर ओवर लगा हुआ है, ये सारा सब कुछ मैंने फिटिंग मतलब करना भी बाकी है। और जो किट मैंने दिखाया, आई होप कि आपको समझ में आया है। तो दोस्तों फाइनली गाड़ी का काम कंप्लीट है, और कस्टमर भी मेरे साथ पहले भी था और अभी भी है। एक्चुअली नॉइज़ तो अभी कुछ आ नहीं रहा है, मैं इसी को थोड़ा बंद कर देता हूँ। अभी जो रोड में मैं पहले चलाया था, अभी सेम उसी रोड कंडीशन में लेके आए, और जो नॉइज़ आपको पहले मिल रहा था वो नॉइज़ अभी तो मिल नहीं रहा है बिल्कुल। अब जो मैंने दिखाया, देखिए ऊपर में जो नॉइज़ था वो नॉइज़ 100% सॉल्व है, बट अभी भी गाड़ी में थोड़ा बहुत, जैसे कि बाड़ बुश का नॉइज़ है, जैसे ही हम बम्पर से क्रॉस करते हैं तो थोड़ा बहुत ये बुश का नॉइज़ आ रहा है, बट ये स्टीयरिंग के साथ नहीं है। अब बाकी जो कस्टमर का ये पूरा जो काम था मेरा, इसमें एक कस्टमर मेरे साथ ही था, तो मैं चाहूँगा कि आप एक बार कस्टमर का जो अभी रिएक्शन है वो एक बार देखिए। हेलो। तो मेरा जो एक्सपीरियंस था, मतलब Hyundai से एक गाड़ी मैंने प्री-ओन खरीदी थी, तो वहाँ पे जाके मेरा क्या हुआ था कि उन बहुत 2 दिन चलाने के बाद नॉइज़ आ रहा था। तो मैं सोचा कि क्या करूं। तो अभी जो नया ज़माना है, यूट्यूब में सर्च करो, गूगल में सर्च करो, ऐसे ऐसे क्या है क्या नहीं है। तो वहाँ पे मुझे अभिजीत जी का वो रेफरेंस मिला, A to Z कार सर्विस। तो वहाँ पे जाके मैंने देखा कि क्या हो सकता है। तो वहाँ पे मुझे मिल गया एक रिडक्शन नॉइज़ के बारे में वो रेफरेंस दिए थे। तो मैं उसी का वीडियो का रेफरेंस लेके काफ़ी ढूंढ ढांड के, कि मुझे तो ये भी पता नहीं था कि कलकत्ता से बिलोंग करते कि बाहर से। फिर चलिए वो मिल गया, फिर यहाँ पे आके मैंने उनको दिखाया। पूरा एकदम घरवाला जैसा आपका होता है वैसे हिसाब से वो व्यवहार था उनका, इतना अच्छा से काम किया और बहुत ही सेटिस्फाइंग है। और एकदम पकड़ लिया, तुरंत पकड़ लिया कि प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है क्या नहीं, सब बस काम भी हो गया एकदम फटाफट। और साथ साथ सर तो आए थे रिडक्शन का सिर्फ वो नॉइस के लिए, बट साथ साथ मेरे से पार्किंग सेंसर, डोर लॉक करने से वो नहीं लॉक, मतलब लाइट नहीं आता है, मतलब इतना एक्सपीरियंस सारा सब कुछ हमने कर दिया, और हर काम में एक्सपर्ट है एकदम। आप लोगों का कभी भी कोई दरकार होगा तो इनके पास ही आइए। अरे थैंक यू मैडम। बट मेरा दूसरा Hyundai, ऐसा आदमी मिलना मुश्किल है ना जिसका इतना एक्सपीरियंस है। अरे थैंक यू। मैंने दूसरे Hyundai में विजिट किया, उनका कुछ अलग सा नजरिया था, और वो इतना खर्चा लंबा दे दिया। मैं तो सोचा गाड़ी बेच देना पड़ेगा, अब इतना वो नहीं है, क्योंकि सेकंड हैंड गाड़ी लेके वो फिर इतना खर्चा। फिर भैया के पास आके इतना स्ट्रेस रिलीव कर दिया, मतलब पूछो ही मत, इतना मतलब कॉस्ट इफेक्टिव बना दिया। बस थैंक यू सर कि आप लोगों ने हमको इतना, मतलब हम तो बस कोशिश करते हैं कि कस्टमर को अगर जितना प्रॉब्लम है ना उतना में ही हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे। और मेन बहुत सारे लोग सोचते हैं कि छोटा सा प्रॉब्लम के लिए हम पूरा, मतलब सारा सब कुछ, सस्पेंशन का छोटा सा प्रॉब्लम है पूरा सस्पेंशन फेंक दिया, प्रॉब्लम तो नहीं आएगा। बट क्या है कि इसमें थोड़ा सा कस्टमर सेटिस्फेक्शन का तो बड़ा है ना कि ये आपको आगे तक, मतलब अगर आपका खुद का भी गैरेज है तो ऐसा मत कीजिए एटलीस्ट के कस्टमर आपके पास दोबारा ना आए। ये सब छोटा छोटा काम अगर करते जाएंगे तो अच्छा ही होगा, और अपने लिए भी
साथ साथ कस्टमर के लिए भी। जितना कस्टमर बढ़ेगा आपका ऑटोमेटिक रेवेन्यू ऑटोमेटिक बढ़ेगा, तो इसमें कस्टमर काटने जैसा कोई बात ही नहीं रहेगा। बस दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको मेरा ये जो वीडियो है अच्छा ही लगा होगा और नहीं भी लग सकता है। अगर अच्छा लगे तो प्लीज एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू।